बाबा टूनी की हिम्मत और साहस को देखकर खुश हो जाते हैं। मेरी आयु तो अब वैसे भी समाप्त हो रही है। यदि मेरी नागमणि से किसी की जान बच जाए तो मुझे खुशी होगी, किंतु ये नागमणि कोई साधारण वस्तु नहीं है। तुम्हें बहुत सावधानी से इसको रखना होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद नाग बाबा। मैं हमेशा इसे अपनी जान से भी ज्यादा हिफाजत से रखूंगी। आपका एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। इसके बाद टूनी वो नागमणि लेकर जंगल को लौट आती है और नागिन की बताई विधि अनुसार भूरा का इलाज करती है, जिससे भूरा स्वस्थ हो जाता है।